प्रभु ही सेवक ही समरुकस तजहु विप्रवर रोषु बेशु बिलोके कहे सिकछु बाल कहो नहीं दोष बाल कहो नहीं दोष। स्वामी और सेवक में युद्ध कैसा। हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, क्रोध का त्याग कीजिए। आपका वीरों का सा वेश देखकर ही बालक ने कुछ कह डाला था, वास्तव में उसका भी कोई दोष नहीं है। देखे कुठार बान धनुधारी भयलर कहेरे से वीरु विचारी नाम जानो पे तुम ही न चीना बंस सुभाए उतरू तह दीना जो तुम ओते हो मुन की नाई पद रज सिर शिशु धरते गुसाई पद रज सिर शिशु धरते गुसाई क्षमो चूके अन जानत केरी चाहिए बेप्र और कृपा घनेरी चाहिए विप्र और कृपा घनेरी। आपको कुठार बाण और धनुष बाण धारण किए देखकर और वीर समझकर बालक को क्रोध आ गया। वह आपका नाम तो जानता था पर उसने आपको पहचाना नहीं। अपने वंश अर्थात रघुवंश के स्वभाव के अनुसार उसने उत्तर दिया, यदि आप मुनि की तरह आते तो हे स्वामी, बालक आपके चरणों की धूल सिर पर रखता। अनजाने की भूल को क्षमा कर दीजिए। ब्राह्मणों के हृदय में बहुत अधिक दया होनी चाहिए। हम ही तुम ही सरी बरिकसिना था कहु न कहा चरण कह माथा राम मातृ लघु नाम हमारा परशु सहे तो बड़े नाम तुहारा देव एक गुनु धनुष हमारे नव गुण परम पुनीत तुम्हारे सब प्रकार हम तुम सनहारे क्षमो विप्रो अपो राधु हमारे क्षमो विप्रो अपो राधु हमारे क्षमो विप्रो अपराध हमारे। हे नाथ, हमारी और आपकी बराबरी कैसी। कहिए ना, कहाँ चरण और कहाँ मस्तक, कहाँ मेरा राम मात्र छोटा सा नाम और कहाँ आपका परशु सहित बड़ा नाम है। हे देव, हमारे तो एक ही गुण धनुष है और आपके परम पवित्र शम दम तप शौच क्षमा सरलता ज्ञान विज्ञान और आस्तिकता, ये 9 गुण हैं। हम तो सब प्रकार से आपसे हारे हैं। हे विप्रो, हमारे अपराधों को क्षमा कीजिए। बार बार मुनि विप्रवर बार बार मुनि विप्रवर कहा राम शन राम बोले भृगुपति सरसु हसी तहु बंधु समवाम बोले भृगुपति सरुष हसी तहु बंधु समवाम। श्री रामचंद्र जी ने परशुराम जी को बार बार मुनि और विप्रवर कहा, अर्थात श्री रामचंद्र जी ने परशुराम जी को बार बार मुनि और विप्रवर कहा। तब भृगुपति परशुराम जी कुपित होकर अथवा क्रोध की हंसी हंसकर बोले, तू भी अपने भाई के समान ही टेढ़ा है। निपटहि द्विजे करि जानहि मोहि मैं जस बेप्र सुनावऊँ तोहि
चाप स्त्रुवा सर आहुति जानू, कोप मोर अति घोर कृशानु। शमिधि सेन चतुरंग सुहाई, महामही पुभये पशुआई। मैं एहि परशु काटि बल दीने, समर यज्ञ जप कोट न कीने। समर यज्ञ जप कोट न कीने। तू मुझे निरा ब्राह्मण ही समझता है, मैं जैसा विप्र हूं तुझे सुनाता हूं। धनुष को स्ट्वा, बाण को आहुति और मेरे क्रोध को अत्यंत भयंकर अग्नि जान। चतुरंगड़ी सेना, सुंदर संविधान, यज्ञ में जलाई जाने वाली लकड़ियां हैं। बड़े बड़े राजा उसमें आकर बलि के पशु हुए हैं, जिनको मैंने इसी फरसे से काट कर बलि दिया है। ऐसे करोड़ों जप युक्त रण यज्ञ मैंने किए हैं, अर्थात जैसे मंत्रोच्चारण पूर्वक स्वाहा शब्द के साथ आहुति दी जाती है, उसी प्रकार मैंने पुकार पुकार कर राजाओं की बलि दी है। मोर पिभाऊ विदित नहीं तोरे, बोल सिनिदर विप्र के भोरे। भंजऊ चाप दाप बड़ बाड़ा, अहिमित मनहु जीत जगुठाड़ा। राम कहा मुनि कहु बिचारी, ऋषि अति बड़े लघु चूक हमारी। छुत टूट पिना के पुराना, मैं के हेतु करूं अभिमाना। मैं के हेतु करूं अभिमाना। मेरा प्रभाव तुझे मालूम नहीं है, इसी से तू ब्राह्मण के धोखे मेरा निरादर करके बोल रहा है। धनुष तोड़ डाला है, इससे तेरा घमंड बहुत बढ़ गया है। ऐसा अहंकार है मानो संसार को जीत कर खड़ा है। श्री रामचंद्र जी ने कहा, हे मुनि विचार कर बोलिए, आपका क्रोध बहुत बड़ा है और मेरी भूल बहुत छोटी है। पुराना धनुष था, छूते ही टूट गया, मैं किस कारण अवमान करूं। जो हम निदरहि विप्रबधि, सत्य सुनऊ भृगुनाथ। तो अश को जग शुभ तुझे, भय बसु नावहि माथ। तो अश को जग शुभ तुझे, भय बसु नावहि माथ। हे भृगुनाथ, यदि हम सचमुच ब्राह्मण कहकर निरादर करते हैं तो यह सत्य सुनिए, फिर संसार में ऐसा कौन योद्धा है जिसे हम डर के मारे मस्तक नवाएं। देव दनुज भूपति भटु नाना, सम बलु अधिक हो बलवाना। जोरन हमहि पचारई को, लड़ई सुखे निकालु के न हो। क्षत्रिय तनु धरि समर सकाना, कुल कलंकुते ही पावरि आना। कहूँ शोभाऊ न कुल ही प्रशंसी, कालु डरहि नर निरघुवंशी। कहूँ शोभाऊ न कुल ही प्रशंसी, कालु डरहि नर रघुवंशी। कालु डरहि नर रघुवंशी। देवता, दैत्य, राजा या और बहुत से योद्धा, वे चाहे बल में हमारे बराबर हों चाहे अधिक बलवान हों, यदि रण में हमें कोई भी ललकारे तो हम उससे सुखपूर्वक लड़ेंगे, चाहे काल ही क्यों ना हो। क्षत्रिय का शरीर धरकर जो युद्ध में डर गया, उस नीच ने अपने कुल पर कलंक लगा दिया। मैं स्वभाव से ही कहता हूँ, कुल की प्रशंसा करके नहीं, कि रघुवंशी रण में काल से भी नहीं डरते हैं, अर्थात रघुवंशी रण में काल से भी नहीं डरते। विप्रवंशी के अशि प्रभुताई, अभय हो ये जो तुम्हीं डिराई। सुनि मृदु गूढ़ बचन रघुपति के, उगरे पटल
परशुधर मति के उघरे पटल परशुधर मति के राम रमापति कर धनु लेहु खेचहु मिटे मोर देहु देत चापू आप ही चल गयऊ परशुराम मन विस्मय भयऊ परशुराम मन विस्मय भयऊ। ब्राह्मण वंश की ऐसी ही प्रभुता अर्थात महिमा है कि जो आपसे डरता है वह सबसे निर्भय हो जाता है, अथवा जो भय रहित होता है वह भी आपसे डरता है। श्री रघुनाथ जी के कोमल और रहस्यपूर्ण वचन सुनकर परशुराम जी की बुद्धि के पर्दे खुल गए। परशुराम जी ने कहा, हे राम, हे लक्ष्मीपति, धनुष को हाथ में अथवा लक्ष्मीपति विष्णु का धनुष लीजिए और इसे खींचिए जिससे मेरा संदेह मिट जाए। परशुराम जी धनुष देने लगे, तब वह आप ही चला गया। तब परशुराम जी के मन में बड़ा आश्चर्य हुआ। जाना राम प्रभाऊ तब पुलकी प्रफुल्लित गात जोर पान बोले बचन हृदय न प्रेम अमात जोर पान बोले बचन हृदय न प्रेम अमात। तब उन्होंने श्री राम जी का प्रभाव जाना, जिसके कारण उनका शरीर पुलकित और प्रफुल्लित हो गया। वे हाथ जोड़कर वचन बोले, प्रेम उनके हृदय में समाता न था। जय रघुवंश बनज बन भानु गहन दनुज कुलो दहन कृशानु जय सुर विप्र धेनु हितकारी जय मद मोह कोह भ्रम भारी विनयशील करो नागुण सागर विनयशील करुणा गुण सागर जयते बचन रच नाहति नागर जयते बचन रच नाहति नागर सेवक सुखद शुभ गुशभुअंगा जय शरीर छवि कोटि अनंगा सेवक सुखद शुभ गुशभुअंगा जय शरीर छवि कोटि अनंगा जय शरीर छवि कोटि अनंगा। हे रघुकुल रूपी कमल वन के शूर, हे राक्षसों के कुल रूपी घने जंगल को जलाने वाले अग्नि, आपकी जय हो। हे देवता ब्राह्मण और गौ का हित करने वाले, आपकी जय हो। हे मदमोह क्रोध और भ्रम के हरने वाले, आपकी जय हो। हे विनयशील कृपा आदि गुणों के समुद्र और वचनों की रचना में अत्यंत चतुर, आपकी जय हो। हे सेवकों को सुख देने वाले, सब अंगों से सुंदर और शरीर में करोड़ों कामदेवों की छवि धारण करने वाले, आपकी जय हो। करऊं काहा मुख एक प्रशंसा जय महेश मन मानस हंसा अनुचित बहुत कहूँ अज्ञाता अनुचित बहुत कहूँ अज्ञाता क्षमहु क्षमा मन देर दो भ्राता क्षमहु क्षमा मन देर दो भ्राता कही जय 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 रघुकुल के तू भृगुपतु गए बने तप हेतु गप भय कुटिलो
महीपुडिराने अपु भय कुटेलो महीपुडिराने जता कायर गवहीं पराने जता कायर गवहीं पराने जता कायर गवहीं पराने। मैं एक मुख से आपकी क्या प्रशंसा करूं, हे महादेव जी के मन रूपी मानसरोवर के हंस, आपकी जय हो। मैंने अनजान में आपको बहुत से अनुचित वचन कहे, क्षमा के मंदिर दोनों भाई मुझे क्षमा कीजिए। हे रघुकुल के पताका स्वरूप श्री रामचंद्र जी आपकी जय हो, आपकी जय हो, आपकी जय हो। ऐसा कहकर परशुराम जी तब के लिए वन को चले गए। यह देखकर दुष्ट राजा लोग बिना ही कारण के मना कल्पित डर से रामचंद्र जी से तो परशुराम जी भी हार गए। हमने इनका अपमान किया था, अब कहीं ये उसका बदला ना लें, इस व्यर्थ के डर से डर गए। वे कायर चुपके से जहां तहां भाग गए। देवन दीनी दुंदुवी देवन दीनी दुंदुवी प्रभु पर बरसे फूल हर से पुरु नरी नारी सब मिटी मोह मैं शूल हो रामा मिटी मोह मैं शूल। देवताओं ने नगाड़े बजाए, वे प्रभु के ऊपर फूल बरसाने लगे। जनकपुर के स्त्री पुरुष शब्द हर्षित हो गए, उनको उनका मोहमय अज्ञान से उत्पन्न शूल मिट गया। अति गए गए हे बाजुने बाजे सब ही मनोहर मंगल साजे जूथ जूथ मिल सुमुखी सुनैनी करहे गाने कले कोकिल बैनी जूथ जूथ मिल सुमुखी सुनैनी करहे गाने कले कोकिल बैनी। खूब जोर से बाजे बजने लगे, सभी ने मनोहर मंगल साज साजे। सुंदर मुख और सुंदर नेत्रों वाली तथा कोयल के समान मधुर बोलने वाली स्त्रियां झुंड की झुंड मिलकर सुंदर गान करने लगी। सुख विदेह करु बरनी न जाई जन्म दरिद्र मनहु निधि पाई विगति त्रासु भय सिय सुखारी जनु विदु उदय चकोर कुमारी जनक कीन कौशिक ही प्रणामा प्रभु प्रसादि धनु भंजेउ रामा मोहि कृति कृत्य कीने दोहु भाई अब जो उचित सो कहिए गोसाई कहे मुनि सुनु नरनाथ प्रवीणा रहा विबाहु चापुआधीना टूट तही धनु भयउ विबाहु सुर नर नागु विदित सभी काहू सुर नर नागु विदित सभी काहू। जनक जी के सुख का वर्णन नहीं किया जा सकता, मानो जन्म का दरिद्री धन का खजाना पा गया हो। सीता जी का भय जाता रहा अर्थात समाप्त हो गया। वे ऐसे सुखी हुई जैसे चंद्रमा के उदय होने से चकोर की कन्या सुखी होती है। जनक जी ने विश्वामित्र जी को प्रणाम किया और कहा, प्रभु ही की कृपा से श्री रामचंद्र जी ने धनुष तोड़ा है। दोनों भाइयों ने मुझे कृतार्थ कर दिया। हे स्वामी, अब जो उचित हो सो कहिए। मुनि ने कहा, हे चतुर नरेश सुनो, यो तो विवाह धनुष के अधीन था। धनुष के टूटते ही विवाह हो गया। देवता मनुष्य और नाग सब किसी को यह मालूम है। तदपि जाये तुम्हें करऊ अब तदप जाये तुम करऊ अब
जथा वंशी व्यवहारो बुझ विप्रकुल वृद्ध गुरु वेद विदित आचारु रे तुलसी वेद विदित आचारु। बोली शिव रामचंद्र भगवान की जय, बोली शंकर भगवान की जय, बोली श्री हरि नारायण भगवान की जय, बोली शंकर भगवान की जय।